बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, शिव पार्वती की जय, सनातन धर्म की जय। सभी श्री रामचरितमानस कथा प्रेमियों को जय सिया राम। राम राम। श्री रामचरितमानस किष्किंधा कांड दोहा नंबर 14 से अर्थ सहित पढ़कर सुना रहे हैं। भावपूर्वक सुने और आनंद ले। जय सिया राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु दशरथ अजिर विहारी। राम सिया राम जय जय राम। हरित भूमि तन संकुल, समुझ पर नहीं पंत। जिम पाखंड बादते, गुप्त होय सदगंत। पृथ्वी घास से परिपूर्ण होकर हरी हो गई है, जिससे रास्ते समझ नहीं पड़ते। जैसे पाखंड मत के प्रचार से सदगंत गुप्त या लुप्त हो जाते हैं। दादुर धुन चहु दिशा सुहाये, वेद पढ़े जनु बटु समुदाय। नौ पल्लव भये बिटप अनेका, साधक मन जस मिले विवेका। चारों दिशाओं में मेढकों की ध्वनि ऐसे सुहावनी लगती है, मानो विद्यार्थियों के समुदाय वेद पढ़ रहे हों। अनेकों वृक्षों में नए पत्ते आ गए हैं, जिससे वे हरे भरे एवं सुशोभित हो गए हैं। जैसे साधक का मन विवेक या ज्ञान प्राप्त होने पर हो जाता है। अर्क जवास पात बिन भयऊ, जस सुराज खल उदम गयऊ। खोजत कतहु मिले नहीं दूरी, करहि क्रोध जिम धर्म ही दूरी। मदार और जवासा बिना पत्ते के हो गए, उनके पत्ते झड़ गए। जैसे शेष राज्य में दुष्टों का उद्यम जाता रहा, उनकी एक भी नहीं चलती। धूल कहीं खोजने पर भी नहीं मिलती। जैसे क्रोध धर्म की दूर कर देता है, अर्थात क्रोध का आवेश होने पर धर्म का ज्ञान नहीं रह जाता। शशि संपन्न सोह महि कैसे, उपकारी कै संपत्ति जैसी। निस्तम घन खगोत विराजा, जनु दम्भिन कर मिला समाजा। अन्न से युक्त लहलहाती हुई खेती से भरी हरी भरी पृथ्वी कैसी सुशोभित रही है, जैसी उपकारी पुरुष की संपत्ति। रात के घने अंधकार में जुगनू शोभा पा रहे हैं, मानो दम्भियों का समाज आ जुटा हो। महाबेस्ट चली फूट कियारी, जिम सुतंत भय बिगरहि नारी। कृषि निरावह चतुर किसाना, जिम बुध तजहि मोद मद माना। भारी वर्षा से खेतों की क्यारियाँ फूट चली हैं, जैसे स्वतंत्र होने से स्त्रियाँ बिगड़ जाती हैं। चतुर किसान खेतों को निरा रहे हैं, उनसे घास आदि को निकाल कर फेंक रहे हैं। जैसे विद्वान लोग मोह मद और मान का त्याग कर देते हैं। देखियत चक बाक खग नाही, कली है पाय जिम धर्म पराई। ऊसर बर सहित नहीं जामा, जिम हर जन ही उपज न कामा। चकवाक पक्षी दिखाई नहीं दे रहे हैं, जैसे कलयुग को पाकर धर्म भाग जाते हैं। ऊसर में वर्षा होती है, पर वहाँ घास तक नहीं उगती। जैसे हरि भक्त के हृदय में काम नहीं उत्पन्न होता। विविध जंतु संकुल महि भ्राजा, प्रजा बाढ़ जिम पाय सुराजा। जहाँ तहाँ रहे पथिक तक नाना, जिम इंद्र गण उपजे ज्ञाना। पृथ्वी अनेक तरह से जीवों से भरी हुई उसी तरह शोभायमान है, जैसे सुराज पाकर प्रजा की वृद्धि होती है। जहाँ तहाँ अनेक पथिक थक कर ठहरे हुए हैं, जैसे ज्ञान उत्पन्न होने पर इंद्रियाँ शिथिल होकर विषयों की ओर जाना छोड़ देती हैं। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु दशरथ अजिर विहारी। राम सिया राम जय जय राम। कबहु प्रबल बह मारुत, जहाँ तहाँ मेघ बिलाहि। जिम कपूत के उपजे, कुल सधर्म नसाय।
कभी कभी वायु बड़े जोर से चलने लगती है, जिससे बादल जहाँ तहाँ गायब हो जाते हैं। जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल के उत्तम धर्म शेष आचरण नष्ट हो जाते हैं। कबहु दिवस माह निबिड़तम, कबहु प्रगट पतंग, बिन सही उपजय ज्ञान जिमें पाय कुसंग सुसंग। कभी बादलों के कारण दिन में घोर अंधकार छा जाता है और कभी सूर्य प्रकट हो जाते हैं। जैसे कुसंग पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है और सुसंग पाकर उत्पन्न हो जाता है। बरसा विगत शरद ऋतु आए, लक्ष्मण देखो परम सुहाए, फूले कास सकल मह छाए, जनु बरसा कत प्रगट बुढ़ाए। हे लक्ष्मण, देखो वर्षा बीत गई और परम सुंदर शरद ऋतु आ गई। फूले हुए काश से सारी पृथ्वी छा गई, मानो वर्षा ऋतु ने काश रूपी सफ़ेद बालों के रूप में अपना बुढ़ापा प्रकट किया है। उदित अगस्त्य पंथ जल सोसा, जिमलो बहि सोसै संतोषा, सरिता सर निर्मल जल सोहा, संत हृदय जस गत मद मोहा। अगस्त्य के तारे ने उदय होकर मार्ग के जल को सोख लिया, जैसे संतोष लोभ को सोख लेता है। नदियाँ और तालाबों का निर्मल जल ऐसे शोभा पा रहा है, जैसे मद और मोह से हरित संतों का हृदय। रस रस सूख सरित सर पानी, ममता त्याग करें जिम ज्ञानी, जान शरद ऋतु खंजन आए, पाय समय जिम सकत सुहाए। नदी और तालाबों का जल धीरे धीरे सूख रहा है, जैसे ज्ञानी विवेकी पुरुष ममता का त्याग करते हैं। शरद जानकर खंजन पक्षी आ गए, जैसे समय पाकर सुंदर सकत आ जाते हैं, पुण्य प्रकट हो जाते हैं। पंक नरेनु सो असि धरनी, नीत निपुण नप के जस करनी, जल संकोच विकल भय मीना, अबुध कुटुम्बी जिम धनहीना। ना कीचड़ है न धूल, इससे धरती निर्मल होकर ऐसी शोभा दे रही है, जैसे नीत निपुण राजा की करनी। जल के कम हो जाने से मछलियाँ व्याकुल हो रही हैं, जैसे मूर्ख विवेक शून्य कुटुंबी गृहस्थ धन के बिना व्याकुल होता है। बिनु घन निर्मल सोह आकाशा, हर जनयु पर हरहि सब आशा, कबहु कहूँ कहूँ बेस्ते सारदी थोरी, को एक पाव भगत जिम मोरी। बिना बादलों का निर्मल आकाश ऐसा शोभित हो रहा है, जैसे भागवत भक्त सब आशाओं को छोड़कर सुशोभित होते हैं। कभी कभी विरले ही स्थानों में शरद ऋतु की थोड़ी थोड़ी वर्षा हो रही है, जैसे कोई विरले ही मेरी भक्ति पाते हैं। मंगल भवन अमंगल हारे, तबुंश दशरथ अजिर बिहारी, राम सिया राम जय जय राम। चले हरस तज नगर नप, तापस बनिक भिखार, जिम हरि भगत पाय सम, तजय आसमी चार। शरद ऋतु पाकर राजा, तपस्वी, व्यापारी और भिखारी क्रमशः विजय, तप, व्यापार और शिक्षा के लिए हर्षित होकर नगर छोड़कर चले। जैसे श्री हरि की भक्ति पाकर चारों आश्रम वाले नाना प्रकार के साधन रूपी श्रमों को त्याग देते हैं। सुखी मीन जे नीर अगाधा, जिम हरि शरण नये कहु बाधा, फूले कमल सुअसर कैसा, निर्गुण ब्रह्म सगुण भय जैसा। जो मछलियाँ अथाह जल में हैं वे सुखी हैं, जैसे श्री हरि के शरण में चले जाने पर एक भी बाधा नहीं रहती। कमलों के फूलने से तालाब कैसी शोभा दे रहा है, जैसे निर्गुण ब्रह्म सगुण होने पर शोभित होता है। गुंजत मधुकर मुखर अनूपा, सुंदर खबरो नाना रूपा,
चकबाक मन दुख निस्पेखे, जिम दुर्जन पर संपत्ति देखी। भंवरे अनुपम शब्द करते हुए गूंज रहे हैं तथा पक्षियों के नाना प्रकार के सुंदर शब्द हो रहे हैं। रात देखकर चकवे मन में वैसे ही दुख हो रहा है जैसे दूसरे की संपत्ति देखकर दुष्ट को होता है। चातक रटत तृषायत्यो ही, जिम सुख लह न शंकर दोही। शारदा तपनिस शशि अपहरहि, संत दरस जिम पातक टरई। पपीहा रट लगाए है, उसको बड़ी प्यास है, जैसे श्री शंकर जी का दोही सुख नहीं पाता, सुख के लिए खींचता रहता है। शरद ऋतु के ताप को रात के समय चंद्रमा हर लेता है, जैसे संतों के दर्शन से पाप दूर हो जाते हैं। देखे इंद्र चकोर समुदाय, चितमह जिम हर जन हर पाए। मसक दंस बीते हिमतासा, जिम द्विज दोह किए कुल नासा। मसक दंस बीते हिमताता, जिम द्विज दोह किए कुल नासा। चकोर के समुदाय चंद्रमा को देखकर इस प्रकार टकी लगाए है, जैसे भागवत भक्त भगवान को पाकर उनके निर्मेश नेत्रों से दर्शन करते हैं। मच्छर और डांस जाड़े के डर से इस प्रकार नष्ट हो गए हैं, जैसे ब्राह्मण के साथ बैर करने से कुल का नाश हो जाता है। मंगल भवन अमंगल हारे, रबहु से दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। भूम जीव संकुल रहे, गए शरद ऋतु जाय। भूम जीव संकुल रहे, गए शरद ऋतु पाय। सद्गुर मिले जाहि जिम, संशय भ्रम समुदाय। वर्षा ऋतु के कारण पृथ्वी पर जो जीव भर गए थे वे शरद ऋतु को पाकर वैसे ही नष्ट हो गए, जैसे सद्गुण के मिल जाने पर संदेह और भ्रम के समूह नष्ट हो जाते हैं। वर्षागत निर्मल ऋतु आए, सुधि न तात सीता कह पाए। एक बार कैस्यों सुध जानो, कालहु जीत निमिष महु आनो। वर्षा बीत गई, निर्मल शरद ऋतु आ गई, परंतु हेता सीता की कोई खबर नहीं मिली। एक बार कैसे भी पता पाऊँ तो काल को भी जीतकर पल भर में जानकी को ले आऊँ। कतहु रहो जो जीवत होई, तात जतन कर आनहु सोई। सुग्रीव सुधि मोरे बिसारी, पावा राजकोषपुर नारी। कहीं भी रहे यदि जीती होगी तो हे तात यत्न करके मैं उसे अवश्य लाऊंगा। राज खजाना नगर और स्त्री पा गया, इसलिए सुग्रीव ने भी मेरी सुध भुला दी। जहि सायक मारा मैं बाले, ते सरहतो मूड़ कह काली। जासु कृपा छूटे मद मोहा, ता कहु उमा कि सपन हो कोहा। जिस बाण से मैंने बाली को मारा था उसी बाण से कल उस मूढ़ को मारूं। शिव जी कहते हैं, हे उमा, जिनकी कृपा से मद और मोह छूट जाते हैं उनको वहाँ स्वप्न भी क्रोध हो सकता है, ये तो लीला मात्र है। जान नहीं ये चरित मुनि ज्ञानी, जिन रघुबीर चरण रति मानी। लक्ष्मण क्रोधवंत्र प्रभु जाना, धनुष चढ़ाए गए करवाना। ज्ञानी मुनि जिन्होंने श्री रघुनाथ जी के चरणों में प्रीत मान ली है, जोड़ ली है, वे ही इस चरित लीला रहस्य को जानते हैं। लक्ष्मण जी ने जब प्रभु को क्रोध युक्त जाना तब उन्होंने धनुष चढ़ाकर बाण हाथ में ले लिए। मंगल भवन अमंगल हारे, प्रभु दशरथ अजिर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। तब अनुजहि समझावा, रघुपति करुणा शिव।
भय दिखाए ले आवहूँ तात सखा सुग्रीव। तब दया की सीमा श्री रघुनाथ जी ने छोटे भाई लक्ष्मण जी को समझाया कि हे तात, सखा सुग्रीव को केवल भय दिखलाकर ले आओ, उसे मारने की बात नहीं है। बोलो सियावर रामचंद्र की जय।